आजकल हर पल मौसम बदल रहा है। कभी बहुत अत्यधिक ठंडक, घना कोहरा और कभी ऐसी तगड़ी बिल्कुल तेज़ धूप हो जाती है। इसी असंतुलन के कारण, हमारी लापरवाही के कारण क्या होता है, कभी हमारा सर पकड़ लेगा, कभी जुकाम होगा, सर दर्द होगा, इसके साथ-साथ खाँसी आने लगती है, बहुत सारी समस्या आने लगती हैं। इनका एकदम आसान सा, सरल सा उपाय है। आपको क्या करना है, आपको लेना है त्रिकटु पाउडर और उसमें डालना है थोड़ी मात्रा में लौंग। इन दोनों को मिला के लगभग बराबर मात्रा में रहे और इसको उबाल के आप छान के रख लें। और जब भी इसका इस्तेमाल करना हो, आप हल्का सा गुनगुना कर लें और इसका इस्तेमाल करें। सुबह भी खाली पेट इस्तेमाल करें और शाम को भी खाना खाने से 2-3 घंटा पहले करें। ऐसा आप करेंगे, देखेंगे आपको इन सारी बदलते मौसम से जितनी भी समस्याएं होती हैं, उनमें बहुत ही अच्छा आराम मिलेगा।